उन लोग को लग रहा है आपने शो स्टार्ट कर दिया। वाओ, पानी का बॉटल भी कैरी करते हैं। गांड तोड़ गई। बॉटल लेकर और जल्दी आ यार, शो स्टार्ट नहीं किया तेरे वजह से अभी तक। थोड़ा मुड़ते हैं इनका नहीं किया था। So it was really nice experience for अगर कोई जिम को जा रहा है, किसी को बोन्स का प्रॉब्लम है, बोन्स में थोड़ा गैप वगैरह है, तो ये यूज करके आप वो गैप निकाल सकते हो। जिम रैट्स के लिए बहुत बेनिफिशियल है और मैं जरूर रेकमेंड करूंगा अडल्ट लोगों के लिए उनको, क्योंकि बोन्स प्रॉब्लम भी बहुत रहते हैं। और जेनजी जो समाज अभी चल रहा है, बच्चे लोग, उनको भी सही रहेंगे, क्योंकि मैंने अभी ट्राई किया ना, इससे मेरा पूरा बॉडी फ्री हो गया। सो आई विल रियली लव दिस टू रेकमेंड टू ऑल पीपल्स। थैंक यू। लेकर आई